TV20 न्यूज के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आज की तमाम सुर्खियों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव के नेतृत्व में पूरे प्रदेश में सरकार के खिलाफ जनहित मुद्दों को लेकर बराबर आवाज उठाई जा रही है। तो वहीं वाराणसी में भी पूर्व सांसद प्रत्याशी शालिनी यादव के नेतृत्व में आवाज उठाने का काम लगातार किया जा रहा है। शालिनी यादव ने कहा कि लोकतंत्र में जनहित के मुद्दों पर सरकार को घेरना राजनीतिक पार्टियों की जिम्मेदारी है, जिसे निभाने में सपा की प्रतिबद्धता सर्वव्यापी है। किंतु वर्तमान प्रदेश सरकार इन उठाए गए जनता की परेशानियों के मुद्दों को पुलिस की लाठी से कुचलना चाहती है, जो कि तानाशाही का प्रतीक है। उक्त विचारे पूर्व लोकसभा प्रत्याशी शालिनी यादव ने सपाजन के जुलूस पर लाठी चार्ज के बाद उनकी गिरफ्तारी के संदर्भ में कही। उन्होंने कहा कि हम सपाजन इनसे डरने वाले नहीं हैं, बल्कि मजबूती के साथ जनता के हित के मुद्दे पूर्व की भांति भविष्य में भी उठाते रहेंगे। इसके पहले श्रीमती यादव गिरफ्तार सपा युवा नेताओं से मिलने पुलिस लाइन पहुंची, जहां न मिलने देने में समस्त पार्टी नेताओं व कार्यकर्ताओं के साथ वही धरने पर बैठ गई। श्रीमती शालिनी यादव ने पुलिस आलाधिकारियों से मोबाइल पर वार्ता की, जिसके बाद एसएसपी ने प्रदर्शनकारियों को कोरोना जांच के बाद रिहा करने का आश्वासन दिया, किंतु बाद में जेल भेज दिया, जो लोकतंत्र पर कुठारघात है। तत्पश्चात लाठीचार्ज में घायल युवा सपा नेताओं को कबीर चौरा अस्पताल में देखने के बाद वहां के चिकित्सकर्मियों से समुचित देखभाल करने को कहा। श्रीमती यादव ने साथ ही इस दौरान सपा के पूर्व नगर अध्यक्ष राजकुमार जायसवाल, दीपक यादव, लालन, युवा नेता मनीष यादव, मनोज इंजीनियर, अधिवक्ता सभा के जिलाध्यक्ष बटुकनाथ मिश्रा मौजूद रहे। इस बाबत क्या कुछ कहा शालिनी यादव ने, आपको सुनवाते हैं। और हमारी समस्याएं हैं और हम लोगों को अपनी इसके काम तक समाजवादी और